एक गांव में अचानक बड़ी बाढ़ आ गई। पानी सबके घरों में घुसने लगा। सब गांव वाले इकट्ठा हुए और एक साथ सोचने लगे, अब क्या करें? सबने मिलकर मेहनत की, पेड़ काटे और एक मजबूत नाव तैयार की। जब पानी और चढ़ा तो सब लोग उस नाव में सवार हो गए और इस तरह पूरे गांव ने। जब किसी ने सब्सक्राइब नहीं किया तो गांव वाले फिर से रोने लगे।